से हम नितेश लाइव चैनल में आपका स्वागत है गाइज। आज होप अच्छे कि मैं भी अच्छा हूँ। तो आज का वीडियो सेकंड होने वाला है। तो अभी सुन सकते हैं मेरे पास वो जो मुहर्रम का कुछ म्यूजिक चल रहा है, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रहे हैं। तो आज तो वीडियो नहीं आ पाएगा, बस आएगा कल, क्योंकि यहाँ बहुत सारा नॉइस आ रहा है स्पीकर का। तो अभी थोड़ा बहुत दिखा देते हैं यहाँ से कहाँ पे क्या हो रहा है। तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं। आप देख सकते हैं चौक पे कितना भीड़ है, बस वहीं पे मेला लगा है मुहर्रम का। तो इसलिए बहुत सारा नॉइस आ रहा है बेंजो का, इसलिए बहुत प्रॉब्लम हो रहा है वीडियो बनाने में। चलिए आज का वीडियो तो बस इतना ही रहेगा। तो कल वीडियो इसी टाइम आएगा। तो आज का वीडियो बस इतना ही। आप सब सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि डेली मैं वीडियो बना के अपलोड करते रहता हूँ। तो बने रहें। चलिए, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।